सोचिए एक ऐसी जगह का जहां बुलंद ओबाला इमारतें बादलों को छूती हों, नीचे नीला समंदर फैला हो और उन्हीं इमारतों के पीछे सरसब्ज पहाड़ खामोशी से खड़े हों। ये है हांगकांग, एक ऐसा शहर जो अपनी तेज रफ्तार जिंदगी, शानदार स्काई लाइन, कुदरती मनाजिर और मुनफरिद सकाफत की वजह से दुनिया भर में पहचाना जाता है। हांगकांग को देखें तो सबसे पहले इसकी बुलंद इमारतें और मसरूफ सड़कें तवज्जो हासिल करती हैं। लेकिन अगर आप शहर के शोर से कुछ दूर निकले तो एक बिल्कुल मुख्तलिफ हांगकांग सामने आता है। यहाँ सरसब्ज पहाड़ हैं, साहिल हैं, जजीरे हैं और ऐसे कुदरती इलाके हैं जहाँ शहर की हलचल तकरीबन गायब हो जाती है। हांगकांग का जोग्राफिया इसे खास बनाता है। ये इलाका पहाड़ी खतों, समंदरी खलजूहे और बेशुमार छोटे जजीरों पर मुश्तमिल है। इसीलिए यहाँ शहरी जिंदगी और कुदरत एक दूसरे के बहुत करीब दिखाई देती हैं। शहर के बुलंद ओबाला टावर्स के दरमियान रहने वाले लोग चंद ही फासले पर कुदरती रास्तों और पहाड़ी इलाकों तक पहुंच सकते हैं। हांगकांग की सबसे मशहूर पहचान इसकी स्काई लाइन है। समंदर के किनारे खड़ी बुलंद इमारतें, रात के वक्त रोशन होने वाली हजारों बत्तियां और पस मंजर में मौजूद पहाड़ एक ऐसा मंजर बनाते हैं जो दुनिया के यादगार शहरी मनाजिर में शुमार होता है। खुसूसन विक्टोरिया हार्बर के किनारे से शहर का मंजर इंतहाई शानदार दिखाई देता है। दिन के वक्त समंदर पर चलने वाली कश्तियां और फेरियां नजर आती हैं, जबकि रात में इमारतों की रोशनियां पानी पर अपना अक्स बनाती हैं। लेकिन हांगकांग सिर्फ इमारतों का शहर नहीं, इसके बड़े हिस्से में कुदरती इलाके भी मौजूद हैं। यहाँ कई पहाड़ी रास्ते हैं जहाँ पैदल चलने वाले लोग सब्ज दरख्तों, चट्टानों और समंदर के खूबसूरत नज़ारों के दरमियान सफर करते हैं। उन रास्तों में ड्रैगन्स बैक भी एक मशहूर मकाम है जहां से पहाड़ों और समंदर का शानदार मंजर देखा जा सकता है। हांगकांग के साहिली इलाके भी अपनी खास खूबसूरती रखते हैं। कुछ मकामात पर रेतीले साहिल हैं, जबकि बाज जगह चट्टानी साहिल समंदर की लहरों से मिलते हैं। शहर की बुलंद इमारतों से दूर ये इलाके एक पुरसुकून दुनिया का एहसास देते हैं। हांगकांग के जज़ायर भी इसकी शनाख्त का अहम हिस्सा हैं। लानताओ आइलैंड उनमें सबसे नुमाया है। यहाँ शहर के मुकाबले में ज्यादा खिले और कुदरती मनाजिर नजर आते हैं। पहाड़, जंगलात, साहिली इलाके और रिवायती बस्तियां इस जजीरे को मुनफरिद बनाती हैं। यही मशहूर टीन टान बुद्धा का अजीम मुजस्समा भी मौजूद है, जो हांगकांग के नुमाया मकामात में शुमार होता है। लानताओ का एक और दिलचस्प पहलू इसकी कुदरती जिंदगी है। साहिली इलाकों में मुख्तलिफ समंदरी हयात पाई जाती है और हांगकांग के इर्द गिर्द के पानियों में डॉल्फिन भी देखी जा सकती हैं। शहर से बाहर निकलते ही हांगकांग का एक और चेहरा सामने आता है। यहाँ छोटे देहात, रिवायती इमारतें और मकामी बाजार मौजूद हैं। बाज इलाकों में आज भी जिंदगी का अंदाज शहर के इंतहाई मसरूफ माहौल से बिल्कुल मुख्तलिफ महसूस होता है। हांगकांग की सकाफत भी मशरिक और मगरिब के इम्तिजाज की एक दिलचस्प मिसाल है। यहाँ रिवायती चीनी सकाफत के साथ जदीद शहरी तर्ज जिंदगी नुमाया है। कदीम मंदिरों के करीब जदीद इमारतें नजर आती हैं, जबकि रिवायती खानों के साथ दुनिया भर के मुख्तलिफ जायके भी दस्तयाब हैं। हांगकांग के बाजार भी इस शहर की जिंदगी को समझने का बेहतरीन जरिया है। मसरूफ गलियां, दुकानों की रोशनियां, मकामी खाने और लोगों की मुसलसल आमदोरफ्त शहर को एक खास तवानाई फराहम करती है। यहाँ की रातें भी खास तौर पर मशहूर हैं। जब सूरज गुरूब होता है तो शहर की इमारतें रोशन होना शुरू हो जाती हैं। सड़कों पर रोशनियों की कितारें और समंदर के किनारे जगमगाती स्काई लाइन एक ऐसा मंजर पेश करती है जिसे देखने के लिए दुनिया भर से लोग आते हैं। लेकिन हांगकांग की असल खूबसूरती शायद इस तजाद में छपी है। एक तरफ दुनिया के जदीद तरीन शहरी इलाकों में से एक, दूसरी तरफ खामोश पहाड़ और सरसब्ज जंगलात। एक तरफ मसरूफ सड़कें और बुलंद इमारतें, दूसरी तरफ पुरसुकून साहिल और छोटे जजीरे। यही इम्तिजाज हांगकांग को सिर्फ एक शहर नहीं बल्कि मुख्तलिफ दुनियाओं का मजमुआ बना देता है। अगर आप हांगकांग को सिर्फ इसकी बुलंद इमारतों से देखेंगे तो इसकी कहानी का एक बड़ा हिस्सा अब से छप जाएगा। हांगकांग की खूबसूरती सिर्फ इसकी बुलंद इमारतों और रोशन सड़कों तक महदूद नहीं। शहर के आसपास फैले पहाड़, सरसब्ज वादियां और नीला समंदर इसे एक मुनफरिद मकाम बनाते हैं। सुबह के वक्त जब सूरज की रोशनी बुलंद इमारतों पर पड़ती है तो पूरा शहर एक शानदार मंजर पेश करता है। दूसरी तरफ पहाड़ी इलाकों में परिंदों की आवाजें और ठंडी हुआ एक बिल्कुल मुख्तलिफ माहौल पैदा करती है। हांगकांग के साहिल और जजीरे भी कुदरत के हुसैन नमूने हैं। यहाँ की कुछ जगहें ऐसी हैं जहाँ पहुंचकर यूं महसूस होता है जैसे आप एक मसरूफ आलमी शहर से निकलकर किसी पुरसुकून कुदरती दुनिया में आ गए हों। शाम होते ही विक्टोरिया हार्बर के किनारे शहर की रोशनियां जगमगाने लगती हैं। समंदर में उन रोशनियों का अक्स हांगकांग की रात को मजीद दिलकश बना देता है। यही तजाद हांगकांग को खास बनाता है। एक तरफ जदीद दुनिया की तेज रफ्तार जिंदगी और दूसरी तरफ कुदरत की खामोश खूबसूरती। हांगकांग हमें याद दिलाता है कि एक शहर जितना भी जदीद हो, कुदरत के करीब रहने की खूबसूरती हमेशा अपनी जगह कायम रहती है। इस शहर को समझने के लिए इसके पहाड़ों तक जाना होगा, साहिलों को देखना होगा,
जजायर को दरियाफ्त करना होगा और उन रास्तों पर चलना होगा जहां शहरी शोर आहिस्ता आहिस्ता खामोशी में बदल जाता है। हांगकांग हमें ये एहसास दिलाता है कि जदीद तरक्की और कुदरत हमेशा एक दूसरे के मुखालिफ नहीं होती। कभी कभी एक ही जगह पर दोनों एक दूसरे के साथ मौजूद रह सकती हैं, और शायद यही हांगकांग की सबसे बड़ी खूबसूरती है। एक ऐसा शहर जो कभी सोता हुआ महसूस नहीं होता, मगर इसके अंदर ही ऐसी जगहें भी मौजूद हैं जहां सिर्फ हवा, दरख्तों और समंदर की आवाज सुनाई देती है। एक ऐसी जगह जहां इंसान ने बुलंद तरीन इमारतें बनाई,